Welcome students, today is the session 10 from the chapter of units and measurement and today we will be solving the questions on the topic of dimensional analysis. ये मेरा टॉपिक है आज का और इसके बेसिस पे इस टॉपिक के ऊपर हम मेरे पास में आई हैव गॉट अ कपल ऑफ क्वेश्चंस which are based on these on this topic. So one of the question is written on this board, that is, if force F, velocity V and acceleration A are taken as the fundamental units, then express the pressure in terms of F, V and A. So in the SI system of units, the fundamental or you can say the base units hamari kya hoti hain, that is the mass hai, length and time hai, theek hai. एंड बट यहाँ पर ये कहा बोला जा रहा है कि देर इज ए सिस्टम ऑफ यूनिट्स वेयर द फोर्स वेलोसिटी एंड एक्सेलरेशन आर द फंडामेंटल यूनिट्स. सो अब हमको जो प्रेशर जो है ना वो हम एफ वी एंड ए के टर्म्स में हमें निकालना है. सो प्रेशर क्या होता है? प्रेशर इज इक्वल टू फोर्स अपॉन एरिया, ठीक है. नाउ यहां पर ये दिया हुआ है कि नाउ प्रेशर has to be means we have to derive this this pressure in terms of F, V and A. So let us say this pressure is proportional to maybe F, V and A. ठीक है. अगर if pressure is related to force F, velocity V and acceleration A, then we can say that pressure is proportional to F, V and A. Or we can say that pressure is equal to, we will just remove this sign of proportionality and put a constant, let's say K, and then it will be F. It will have some dimensions. Let us say we do not know the dimension of F, so I am just putting it as A. Then we do not know the dimension of V, so we have to find the value of B. And this is acceleration A, and we know to the power C, which is the dimension of A. So हमें A, B and C निकालना है. और A, B, C अगर हम निकाल देंगे, then we will be able to get the equation of this pressure. So if I have to find the pressure in terms of force, velocity and acceleration, then what I have done is that pressure is since we have to find this in terms of this force, velocity and acceleration. So what I have done is that if pressure is related to force, velocity and acceleration, then we can say that pressure is proportional to, it can be directly proportional to F, it can be inversely proportional to F also. It can be directly proportional to V, it can be inversely proportional to V. It can be directly proportional to A or it can be inversely proportional to A. So that will be, so when we will solve this this equation and based on the values of A, B and C which we will get, we will automatically come to know that P is dependent, is directly proportional to F or inversely proportional to F, it is directly proportional to V or it is inversely proportional to V, or it is directly proportional to A or inversely proportional to A. वो हम निकाल सकते हैं. अब हमें यहाँ पे क्या है, we have to use the concept of dimension analysis, that is the dimensions on the left hand side of the equation should be equal to the dimension on the right hand side of the equation. Now pressure क्या है? Pressure is equal to force upon area. तो pressure का जो dimension क्या है, प्रेशर अभी फोर्स का डायमेंशन है, फोर्स इक्वल टू मास इनटू एक्सेलरेशन. तो ये हो गया मास इनटू दिस एक्सेलरेशन डिवाइडेड बाय एरिया. सो मास का डायमेंशन दिस मास इज रिप्रेजेंटेड बाय दिस फंडामेंटल दिस इज यूनिट दैट इज एम. और एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, दिस इज इक्वल टू एल टी माइनस टू. Acceleration is equal to velocity upon time and velocity is equal to distance upon time. ठीक है ना. That is, अगर हम यहाँ लिखेंगे V, velocity is equal to, sorry, acceleration is equal to velocity upon time. ठीक है. Which can be written as
डी अपॉन टी इज ऐसे डिस्टेंस अपॉन, तो डी हो जाएगा एल टी माइनस टू, ये मैंने यहाँ पर लिख दिया। सो यहाँ पर एल क्या है, एल इज दी फंडामेंटल यूनिट एंड ये जो माइनस टू क्या है, दिस इज द डायमेंशन। एल का डायमेंशन यहाँ पे वन है, एम का डायमेंशन यहाँ पर वन है। इसी प्रकार से ए, ए का डायमेंशन क्या हो जाएगा, ये सॉरी द फंडामेंटल यूनिट हो गई एल, डायमेंशन क्या हो जाएगा टू। सो फाइनली जो पी का जो हमें ये दिस कैन बी पी कैन बी रिटन इन द फॉर्म इन द इन टर्म्स ऑफ दिस फंडामेंटल यूनिट्स दैट इज एम वन एल माइनस, ये टू है तो माइनस टू हो जाएगा एम एल माइनस वन हो जाएगा और ये हो जाएगा टी माइनस टू। सो द फंडामेंटल यूनिट्स ऑफ पी इन टर्म्स ऑफ एम एल एंड टी इज इक्वल टू एम वन एल माइनस वन एंड टी माइनस टू। तो हम क्या करेंगे अब इसका जो है फोर्स का, यहाँ देखें यहाँ पे हम लिखेंगे, सो आई विल जस्ट रब इट नाउ। यहाँ पर जो पी के जो जो फंडामेंटल यूनिट्स यहाँ हम ऐसे लिखेंगे, इसका डायमेंशन हमारा वन है और यहाँ पर हो गया एल माइनस वन हो गया एंड टी जो है टी का डायमेंशन जो है वो आपका माइनस टू हो गया एंड दिस विल बी इक्वल टू के फोर्स। फोर्स का डायमेंशन क्या, द फंडामेंटल यूनिट्स क्या होती है, जैसे अगर हम इन टर्म्स ऑफ एम एल और टी तो ये हो जाएगा एफ फोर्स इक्वल टू मास इंटू एक्सेलरेशन विच इज इक्वल टू एम वन और एल टी माइनस टू। ठीक है, ये दिस विल बी टू द, इसका डायमेंशन अगर ए है जो कि हमें निकालना है, इसके बाद में वी है, वी क्या है, दिस इज द वेलोसिटी है, तो ये हो जाएगा एल टी माइनस वन टू द पावर बी, वेयर बी इज द डायमेंशन ऑफ दिस वेलोसिटी एंड एक्सेलरेशन क्या है, एक्सेलरेशन इज इक्वल टू एल टी माइनस टू टू द पावर सी। ठीक है, सो सी इज द डायमेंशन ऑफ दिस एक्सेलरेशन। अब हमें कुछ नहीं करना है, यहाँ पर हमें सीधा सीधा, अच्छा के क्या है, के इज अ डायमेंशनलेस क्वांटिटी, इसका कोई भी डायमेंशन नहीं है। दिस इज बेसिकली इट वाज इट हैज रिप्लेस दिस साइन ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी। ठीक है, एंड आई हैव, सो इसके बाद में मेरे को ये इक्वेशन मिल गई थी, सो के इज अ डायमेंशनलेस क्वांटिटी। तो यहाँ पर हमें जो m का जो डायमेंशन है क्या हुआ, m वन हो गया, l का क्या है सॉरी m का हो गया a, दैट इज वन इंटू ए हो गया, एल का हो गया ए और यहाँ एल का है बी और यहाँ एल का सी, तो एल का टोटल क्या हो जाएगा ए प्लस बी प्लस सी और यहाँ पे टी क्या है माइनस टू ए हो जाएगा माइनस बी माइनस टू सी। ठीक है ना, तो ये मेरे को डायमेंशन मिल गई हैं एंड दिस यहाँ पे जो लेफ्ट हैंड साइड में डायमेंशन क्या है एम वन एल माइनस वन एंड टी माइनस टू। सो अगर हम इन डायमेंशंस को इक्वेट करेंगे दोनों तरफ तो यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, m का डायमेंशन क्या है a है, यहाँ पर वो 1 है तो a विल बी इक्वल टू 1, पहला चीज तो आ गया। l का माइनस 1 है, l यहाँ पर क्या है a, इसका डायमेंशन है a प्लस बी प्लस सी, सो दिस हैज टू बी इक्वल टू माइनस 1 और इट इम्प्लाइज दैट बिकॉज a इज इक्वल टू 1 सो b प्लस सी जो है दैट विल बी इक्वल टू माइनस 2। ठीक है, और यहाँ पर है आपका t इज इक्वल टू माइनस टू ए माइनस बी माइनस टू सी विच इज इक्वल टू द डायमेंशन ऑन द लेफ्ट हैंड साइड दैट इज इक्वल टू माइनस टू। सो इट इम्प्लाइज दैट यहाँ पे a की वैल्यू हमारी बना चुकी है तो ये माइनस टू यहाँ है, माइनस टू दैट इज इक्वल टू सॉरी a इज इक्वल टू 1 सो ये हो गया हाँ माइनस टू, माइनस टू ये है माइनस टू यहाँ पर है, सो फाइनली वॉट वी आर गेटिंग इज दैट ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे और हम ये इसको लिख सकते हैं कि b प्लस 2c इज इक्वल टू 0। ठीक है, ये जो कैंसिल हो जाएगा बिकॉज a की वैल्यू 1 है, माइनस टू माइनस टू कैंसिल हो जाएगा और यहाँ माइनस बी बचा है और यह आपका माइनस 2c है। ठीक है, सो दिस माइनस बी माइनस 2c इज इक्वल टू 0 हो गया, सो वी कैन ऑल्सो राइट इट एज b प्लस 2c इज इक्वल टू 0। ठीक है, अब हमारे पास में यहाँ पे देखिए b की वैल्यू जो आ रही है फ्रॉम दिस इक्वेशन b इज इक्वल टू माइनस टू सी, सो हम यहाँ पे क्या करेंगे b की जगह माइनस टू सी लगा देंगे, माइनस टू सी प्लस सी हो जाएगा विच इज इक्वल टू माइनस टू, सो इट इम्प्लाइज दैट माइनस सी इज इक्वल टू माइनस टू और
सी इज इक्वल टू टू, सी की वैल्यू हमारी टू आ गई। अब अगर सी की वैल्यू मेरी टू आ गई तो बी कितनी हो जाएगी, इस इक्वेशन में पुट कर देंगे, दैट इज बी प्लस सी में, बी प्लस सी इज इक्वल टू माइनस टू है, सी की वैल्यू आपकी हो गई टू, तो बी प्लस टू इज इक्वल टू माइनस टू और बी विल बी इक्वल टू माइनस फोर। ठीक है, तो ए की वैल्यू आ गई वन, बी की वैल्यू माइनस फोर और सी की वैल्यू है हमारी टू। सो इफ वी वॉन्ट टू एक्सप्रेस प्रेशर इन टर्म्स ऑफ एफ वी एंड ए, द फॉर्मूला जो है उसका क्या होगा प्रेशर का, वो अब आएगा यहां पर, यहां पर हम इसको लिखते हैं, द फॉर्मूला विल बी इक्वल टू P will be equal to K, where K is the constant of proportionality. F का power क्या है मेरा? A. A is equal to 1. So it will be F into V. V का power क्या है? B की value हमारी क्या आई है? यहाँ पर minus 4. तो ये हो जाएगा V to the power minus 4. और A. A की value हमारी सॉरी सी की जो वैल्यू है वो हमारी आई है टू, तो ये हो जाएगा ए टू। ठीक है, सो इट इम्प्लाइज दैट इफ वी वांट टू एक्सप्रेस प्रेशर इन टर्म्स ऑफ वी एंड ए, देन प्रेशर विल बी इक्वल टू के, विच इज अ कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी, एफ ए स्क्वायर डिवाइडेड बाय वी फोर। वी फोर इसलिए क्योंकि ये वी टू द पावर माइनस फोर है, इसलिए मैं यहाँ पे नीचे लेके आ गया। सो From this formula you can see that pressure is inversely proportional to velocity. Is that is if V is increasing then pressure will decrease, but it is directly proportional to F. If force if F is increasing then P will increase, and if A if acceleration is increasing then pressure is increasing. ठीक है, so this is how we derive the physical quantities in terms of the fundamental units. And in this case, pressure is equal to F, that is K into F A square divided by V4. Here, P is inversely proportional to the velocity. Velocity is increasing, P is decreasing. Acceleration is, it is, P is directly proportional to acceleration. If A is increasing, then P will increase. If force is, it is directly proportional to F, it means P will increase if the force is increasing. ठीक है, so this is the formula which we have derived using the concept of dimensional analysis. ठीक है, so this was one of the question which I had, and the other question is we have to derive the centripetal force using the concept of dimensional analysis. However, derive the formula for centripetal force. If it depends on mass, velocity, on mass and velocity of the particle. And radius r of the circular path. So again, using the concept of dimension analysis, we have to find the formula for the centripetal force. Now here यहाँ पे लिखा गया कि F is for centripetal force is proportional to mass m. V, that is velocity V, and radius R.
तो हम ऐसे लिख सकते हैं जैसे अभी हमने जस्ट प्रीवियस क्वेश्चन में किया था कि दैट इज एफ इज इक्वल टू आई एम रिमूविंग दिस प्रोपोर्शनैलिटी साइन एंड आई एम जस्ट पुटिंग ए कांस्टेंट ऑफ दिस प्रोपोर्शनैलिटी इनटू योर नाउ एम क्या है एम इज द फंडामेंटल यूनिट इसका डायमेंशन हमको पता नहीं है तो ये ए हम ले लेते हैं वी इज द फंडामेंटल यूनिट वी डू नॉट नो द डायमेंशन ऑफ इट सो वी हम लिख लेंगे बी एंड आर इसका डायमेंशन जो है हमें पता नहीं लेट अस ये सी है नाउ we will be equating the dimensions on both the sides f का dimension क्या है force है force equal to mass into acceleration इसका हमने अभी just किया था ये है m l t minus 2 ठीक है m 1 l 1 and t minus 2 m 1 and 1 this 1 and 1 and minus 2 are the dimensions of these fundamental units यहाँ पर क्या है के ये हो जाएगा आपका एम ए वी वी क्या है आपका वी इज अ वेलोसिटी तो वेलोसिटी का जो फंडामेंटल यूनिट्स हो जाते हैं इन टर्म्स ऑफ वेलोसिटी हो जाएगा एल माइनस टी टी माइनस वन हो जाएगा टू दी पावर बी जो हमें निकालना है और आर का है आर इज बेसिकली इसका फंडामेंटल जो यूनिट है वो हो गया एल एंड डायमेंशन हमें निकालना है विच इज सी सो अब हम दोनों से अभी जो डायमेंशन इक्वेट करेंगे सो यहाँ आप देखोगे एम के पावर ए है और यहाँ पे एम सो यहाँ एम टू द पावर ए और यहाँ एम टू द पावर वन है सो एम की जो डायमेंशन ये डायमेंशन है वो सेम होनी चाहिए इट इम्प्लाइज दैट ए विल बी इक्वल टू वन अब एल की पावर यहाँ पे डायमेंशन वन है यहाँ पे क्या है एल इज इक्वल टू बी ठीक है ना सो एल इज इक्वल टू बी हो जाएगा और यहाँ पे क्या एल इज इक्वल टू एल के जो जो डायमेंशन है दैट इज इक्वल टू ए प्लस सी हो जाएगा इसको हम चाहे आप मैं यहाँ पे फिर से लिख देता हूँ एम ये हो जाएगा एम ए एल बी प्लस सी ठीक है मैंने इसको एक अलग कर लिया है एंड टी हो जाएगा आपका माइनस बी बस ठीक है टी एक ही है टी टू द पावर माइनस बी सो नाउ बी प्लस सी विल बी इक्वल टू वन और माइनस बी दैट इज द डायमेंशन ऑफ टी है आपका माइनस बी दैट विल बी इक्वल टू माइनस टू और वी कैन से दैट बी विल बी इक्वल टू टू तो अगर बी अगर टू है इट इम्प्लाइज दैट सी विल बी इक्वल टू माइनस वन है ना b अगर 2 है मेरा तो c की वैल्यू हो जाएगी 1 माइनस टू इज इक्वल टू माइनस वन सो फाइनली वी हैव गॉट द डायमेंशन ऑफ a b एंड c सो वी विल पुट दिस डायमेंशन एंड वी विल गेट द फॉर्मूला फॉर दिस सेंट्रीपेटल फोर्स इन टर्म्स ऑफ m v एंड r तो हम इसको फॉर्मूला यहाँ लिख लेते हैं पहले यहाँ पे हम लिख लेते हैं a की वैल्यू कितनी है मेरी a की वैल्यू 1 है c की वैल्यू मेरी माइनस वन है और b की वैल्यू मेरी आ रही है 2 So finally, the centripetal force F will be equal to K, this will be equal to M. A की value 1 है तो 1 रहेगा V 2. B की value 2 है तो ये हो जाएगा M V square. और ये हो जाएगा R to the power C की value minus 1. Or we can say that F is equal to K dot M V square divided by R. R U के minus 1 है तो I have taken it. In the this denominator, ये आ जाएगा. So this is the value of force which is equal to K. Now, in the SI system of units, जो K की जो value होती है वो 1 होती है. इसलिए हमारे पास में जो centripetal force का जो formula होता है वो हो जाता है m v square by R. ठीक है. So with the help of this dimensional analysis, we have found the formula for this centripetal force, which is equal to A. ठीक है? और SI system of units में K की जो value होती है वो होती है 1. इसीलिए we get the formula of the centripetal force in the SI system of unit as mv square by R.
ये एम वी स्क्वायर है, एम वी स्क्वायर बाई आर. सो दिस इज द फॉर्मूला विच वी हैव गॉट यूजिंग द कॉन्सेप्ट ऑफ डायमेंशन एनालिसिस. सो इट इज वेरी इजी द एंड आई होप यू हैव अंडरस्टूड व्हाट आई हैव ट्राई टू एक्सप्लेन इट हियर. एंड इन द नेक्स्ट session, that is in the session number 11, I will be coming up with a couple of questions on the screw gauge and vernier caliper, where I will be doing a couple of questions which are based on zero error. So thank you very much for your time, and hope to see you very soon. And the next session, that is the session number 11, will be uploaded maybe in a couple of days from now. So thank you very much and have a nice day. Bye.